अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अपार इलेक्ट्रॉनिक्स में आपको एक बार फिर से वेलकम करते हैं एक नए व्लॉग के साथ। सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन जो है एक आजकल तो दौर फुली ऑटोमेटिक का है, लेकिन सेमी ऑटोमेटिक जो वॉशिंग मशीन है उसकी भी डिमांड अभी भी आ रही है, क्योंकि ज़्यादातर जो हमारी आबादी है या जो हमारे कंज्यूमर हैं वो अफोर्ड अभी भी नहीं कर सकते, क्योंकि जो फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन होती है वो बहुत आउट ऑफ रेंज होती है, फाइनेंस के प्रॉब्लम होते हैं लोगों के, महंगाई का दौर है। तो उस बेस को देखते हुए और उस ज़रूरियात को देखते हुए आज हम आपको एक बार फिर जो है सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन का रिव्यू कराएंगे। तो सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में जी हमने आपको हायर का कराया था, इसके अलावा कुछ लोकल ब्रांड्स हमने आपको दिखाए थे जो यहाँ पे हम लोकली खुद ही बना रहे, खुद ही असेंबल्ड कर रहे हैं, तो वो भी हमने आपको बताए थे। आज एक नई कंपनी आपके साथ जो है हम इंट्रोड्यूस कराएंगे। कंपनी का नाम जो है वो MZ है। यहाँ पे अगर आप फोकस करके उनको दिखा दें तो जैसे आपने वीडियो के स्टार्ट में देखा है, आपको जो है हमने दिखाए है, इनकी खूबसूरती भी दिखाई है, सारी चीज़ें दिखाई है। बेसिकली मेरा जो एक वो है मेरी ज़ाती कोशिश ये होती है कि जो न्यू इमर्ज चीज़ें हैं या जो न्यू इमर्ज कंपनी है तो उनको ज़्यादा से ज़्यादा हम प्रमोट करें। उसकी 2-3 वजह ये होती है कि एक तो उनकी कीमत कम होती है एज़ कम्पेयर टू एस्टेब्लिश ब्रांड। अगर आप कहें कि जी अगर MZ का मैं हायर से मुकाबला करूँगा तो उनसे जो है इनकी कीमत कम होगी। दूसरा ये होगा कि प्राइस तो कम है ही, इसके साथ साथ क्वालिटी इनकी कोशिश ये होती है हायर का मुकाबला बेसिकली मार्केट में उन्होंने करना है या डॉलर्स का मुकाबला इन्होंने करना है, तो फिर उनकी क्वालिटी भी बेहतर होती है। तीसरी बात ये होती है कि सर्विसेज में, चूँकि कंपनी ये छोटी होती है तो सर्विसेज में भी डीलर के हाथ के नीचे होते हैं ये लोग। तो आइए आपको रिव्यू करवाते हैं। सबसे पहले हमारे पास इस वक्त जो इन्होंने स्टॉक दिए है, हमने डिस्प्ले के हिसाब से चलना होता है कि डिस्प्ले के ऊपर क्या पड़ा है, तो हमने आपको वही चीज़ें दिखानी होती है। तो सबसे पहले जो है आपको एक मॉडल इनका जो है ट्विन टब में दिखाएंगे और एक मॉडल आपको जो है इनका सिंगल टब में दिखाएंगे। तो सिंगल टब में अगर आप ये देखें तो इनका ये मॉडल नंबर जो है, अगर आप इस पर फोकस करें, MZ991-W। तो ये एक मॉडल उन्होंने दिया है, इसके अंदर 2 कलर है, एक ये सिल्वर कलर में, एक रेड कलर में। सबसे ज़बरदस्त जो इन्होंने इसके अंदर बात की है वो ये है कि इसको इन्होंने कवर कर दिया है जो ज़्यादातर ख़वातीन का जो है, ज़ाहिरी बात है ये ख़वातीन की आइटम है, घरों में यूज़ होती है। तो उसमें ये होता है कि ज़्यादातर जो लोग वो शिकायत करते हैं या जो कंप्लेंट हमारे पास आ रही है वो ये है कि जी इसके अंदर जो है पानी चला गया है, बटन्स के अंदर पानी चला गया है, या ये हुआ है कि जी ये बटन बच्चों ने तोड़ दिए। ऑब्वियसली बच्चे जो है वो शरारती होते हैं, बटन तोड़ देते हैं, नॉब उसके जो है तोड़ देते हैं। तो इसको मद्देनज़र रखते हुए सबसे पहला जो काम इन्होंने किया है इसको कवर कर दिया है ताकि ये 2 खदशे तो कम से कम ख़त्म हो जाए। 2-3 चीज़ें होती है वॉशिंग मशीन के अंदर। डिज़ाइन इसका मैटर करता है कि कहीं पड़ी हो तो खूबसूरत नज़र आए, तो खूबसूरती में एक वर्सटाइल डिज़ाइन है, आपको नज़र भी आ रहा है, वो ज़बरदस्त डिज़ाइन है। 991 की अगर मैं बात करूँ 2 कलर भी वो देते हैं, बल्कि तीसरा भी एक कलर वो कह रहे हैं कि इसमें ब्लैक कलर भी है, इसमें सिल्वर भी है, रेड भी है और ब्लैक भी आपको जो है यहाँ पे अपार इलेक्ट्रॉनिक्स में अवेलेबल है। इसके साथ साथ मोटर की जब हम बात करें तो चूँकि एक न्यू इमर्ज कर रही है कंपनी, तो 100% जो है जनाब ये कापर की मोटर लगाती है जिसके ऊपर 1 ईयर वारंटी रहती है। इन केस ऑफ एनी प्रॉब्लम MZ के बहुत बेहतरीन सर्विसेज है। यहाँ पे I9 में इनका जो है अपना ही ऑफिस है, यहाँ से वो बंदा बेच के तो आपका मसला हल करवाते हैं। प्राइस की बात कर लेते हैं। प्राइस MZ का जो ये वाला मॉडल है, ये जो सिंगल टब के अंदर है, ये आपको यहाँ पे 15,500 में पिंडी इस्लामाबाद के अंदर हम आपको जो है जो सर्टन एरियाज़ है उसके अंदर हम आपको टैक्सी के ऊपर हम डिलीवरी करेंगे। 500-700 रुपये जो उसका खर्चा होगा वो कंपनी बेयर करेगी। इसके साथ साथ एक मॉडल जो है इसमें इन्होंने ट्विन टब में भी दिया है, सेम जो है लुक के अंदर और वर्सटाइल डिज़ाइन बनाया हुआ है, सारी चीज़ें इसके अंदर वही है।
جو آپ کسی بھی خوبصورت مشین کے اندر آپ کو چاہیے ہوتی ہے، تو وہ ساری چیزیں انہوں نے جو ہے وہ کر دی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ موٹر کی جب ہم بات کرتے ہیں تو دو الگ سے موٹر ہی لگی ہوئی ہے۔ اس کا جو اسپنر کا کمپارٹمنٹ ہے اس کا الگ موٹر ہے، واشر کا الگ موٹر ہے۔ کیپیسٹی اس کی 8 kg کی ہے۔ اندر سے سب سے جو واشنگ مشین کے اندر جو موٹر کے بعد سب سے جو ایسی ایک چیز ہمیں چاہیے ہوتی ہے جو ہر یوزر کہتا ہے کہ یہ ہونا چاہیے اس کے اندر، وہ ہوتے ہیں مشین کے سٹڈز۔ سٹڈ وہ ہوتے ہیں جس کے ساتھ کپڑوں نے رگڑ کا کے تو جو ہے واشنگ کپڑوں کی جو ہونی ہوتی ہے، تو یہ جو سٹڈز اس کے اندر لگے ہوئے آپ کو نظر آ رہے، یہ ارد گرد جتنے بھی آپ کو سٹڈز نظر آ رہے، اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے کپڑے بہت بہترین طریقے سے دھلیں گے اور بڑے زبردست طریقے سے جو ہے دھلائی اس کے اندر ہوگی۔ اسپنر کا بھی کمپارٹمنٹ آپ اس کے اندر دیکھ سکتے ہیں، کافی ہے، 6 kg کا اس کا اسپنر ہے، 100% کاپر کی موٹر ہے، 1 ایئر اس کی بھی وارنٹی دیتے ہیں۔ اس کا ماڈل نمبر آپ نوٹ کر سکتے ہیں MZ9000، اور WM کا مطلب تو obviously واشنگ مشین ہی ہے، ایک نئی کمپنی ہے۔ آگے جیسے سیکو کے بارے میں ہم نے آپ کو کافی ساری چیزیں دکھائی ہے، تو ہماری کوشش ہوگی کہ آگے آپ کو ان کے جتنے بھی آئٹم ہیں وہ کور کرا رہے۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ ایک تو ان کی پرائس ایک نارمل رینج کی پرائس ہوگی، دوسرا یہ ہے کہ سروسز ہم بہتر طریقے سے آپ کو اس کے دے سکیں گے، پارٹس بڑے اچھے لگائے ہوئے ہیں، کیونکہ جب نئی کمپنی مرج کرتی ہے تو ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ان کو کوئی کمپلینٹ ہو۔ اس ماڈل کی MZ9000 کی اگر پرائس کی ہم بات کریں تو اپارا الیکٹرانکس میں یہاں پہ یہ 21,000 روپے کا ود ڈیلیوری ان پن اسلام آباد آپ کو دستیاب ہے۔ وارنٹی میں نے آپ کو بتا دی ہے، ان کیس آف اینی پرابلم آپ ہمیں بھی رابطہ کر سکتے ہیں، MZ والوں کو بھی رابطہ کر سکتے ہیں، وارنٹی کارڈ اس کے اندر اپنا پڑا ہوتا ہے، اور آرڈر کے لیے ہمارا نمبر آپ کی اسکرین پہ چل رہا ہے، فیس بک پہ بھی آرڈر کر سکتے ہیں، یہاں پہ بھی